स्टूडेंट्स आज हम देखने वाले हैं हमारा ग्रेड फोर्थ का नेक्स्ट लेसन बचती चे महत्व ये संवाद संवाद मीन जो कन्वर्सेशन होता है ओके उसे हम संवाद बोलते हैं मराठी में संवाद का मीनिंग है कन्वर्सेशन ओके हाँ तो यहाँ पे देखिए दो फ्रेंड्स हैं सोहम और अमित जिनके बीच का ये कन्वर्सेशन है तो हम यहाँ पे देखेंगे इसको ठीक है तो बढ़ते हैं आगे सोहम यहाँ पे ये जो कोलन होते हैं ना दो, दो डॉट तो जैसे आप इंग्लिश में बोलते हो ना मनाला तो मराठी में ये पढ़ते हुए आपको बोलना है मनाला तो देखिए सोहम मनाला काय अमित कसा आहेस क्या अमित कैसे हो कसा आहेस मीन कैसे हो मामा चा गावाह आलास मामा के गाँव से आप कब आए ठीक है हुँ? तो उसके बाद अमित मनाला अमित म्हणाला तो देखो फिर उसके बाद अमित का टर्न शुरू है अमित म्हणाला खुशी मीन्स खुशी से अरे मी मस्त आहे कालच आलो कशी सोह म्हणाला कशी झाली दिवाळी तो फिर सोमने पूछे कैसे हुआ, हुई आपकी दिवाली कैसी हुई आपकी दिवाळी हां मग त्यानंतर अमित म्हणाला अरे खूप छान अरे बहुत अच्छी हुई ठीक सर्व भावंड ने खूब मजा के लिए हम सारे भाई बहनों ने भावंडा मीन्स जो कजन ब्रदर सिस्टर होते हैं इन सब ने मिलकर बहुत मजे किए फटाके बाजव मिठाई फराड़ा ताव मारला तो हम सब ने क्या किया फटाके बजाए और मिठाई और जो फराल के जो चीजें होती मतलब नमकीन जो होता है इस सब के ताव मारला मीन्स बहुत अच्छे से खाया बहुत खाया आजोबा ने आम्हा सर्व नातवंडा ना आजोबा मीन्स ग्रैंडपा आम्हा मीन्स हम सर्व नातवण्डाना मीन्स ग्रैंड डॉटर एंड ग्रैंड सन ठीक है आजोबा ने आमा सर्वनातवण्डाना नवीन कपड़े घीतले तो हमारे जो ग्रैंड पा है उन्होंने सारे ग्रैंड डॉटर ग्रैंडसन जो है उनके लिए नए कपड़े लिए मामा ने सगैं पैसे दिले और जो मामा है उन्होंने सबको पैसे दिए जे आवड़ेल देखने खाओ गया मना और उन्होंने बोला है कि जो आपको आवड़ेल मीन्स जो अच्छा लगे वो और जो खिलौना लगे वो कुछ खाओ मीन्स आपको लेना है स्वीट वगैरह या कुछ भी खाने के लिए तो वो आप ले सकते हो तू मामा ने पैसे दिए हैं सोहम म्हणाला मग काय करणार त्या पैशाचे तू तो सोहम ने पूछा फिर तुम क्या करोगी उस पैसे का अमित म्हणाला अरे माझे बाबाही मला दर महिन्याला काही पैसे देत असतात तो मेरे बाबा भी मुझे हर महिने कुछ पैसे देते है तेव्हा मी मला आवडेल ती खेळणी खाऊ आई सो आई बाबांसोबत आणत असतो तेव्हा मीन्स उस टाईम मी आवडेल ती खेळणे आणि खाऊ आई बाबांसोबत आणत असतो तो मैं क्या करता हूं? जब उनके साथ जाता हा तो मुझे जो चीजे लगती है खिलोने खेळणे मीन्स खिलवणे खाऊ मीन्स जो बी खाने की चीजे लगती है वो चॉकलेट वगैरे खाऊ आईबाबांसोबत आणत असतो जो वो मम्मी पापा के साथ जाता है तो वो लेकर आता आहे अमित हे पैसे मी आईबाबांना देईन आणि त्यांच्यासोबत जाऊन खाऊ आणि खेळणे घेऊन येईल हां तो फिर उस अमित क्या कह रहा है मी आता ये पैसे घीन यानी आई बाबा ना दिन यानी तबत मैं उनके साथ जाऊंगा मी ये पैसे आई बाबा ना दिन मैं उनके पास दूंगा मम्मी पापा के पास और उनके सोबत तैचा सोबत जाऊन खाओ यानी खेनी घेऊन उन ये उनके साथ जाके मैं खाऊ मीन्स जो भी खाने की चीज़ें है वो और खिलौने खेने मीन्स खिलौने टॉयस वो लेके आऊँगा अपन मिलोन खाओ खाऊ या अन मिल खेने खेलूँ तो उसने क्या कहा अमित ने सोम को कि मेरे पापा भी देते हैं मैं मम्मी पापा के साथ जाता हूँ अब अब भी है मेरे पास तो पैसे तो मम्मी पापा के पास मैंने दिए हैं जब जाऊँगा तो मैं खिलौने ले कर आऊँगा और खाऊँ तो हम क्या करेंगे साथ में वो खाऊ खाओ या जो भी मैं लेके आऊँगा वो साथ में खाएंगे और मिलोन खिलौने खेलो हम मिलकर वो खिलौने खेलेंगे ठीक है आगे सोहम मनाला तू ते पैसे साठून ठे हो का तो सोहम ने पूछा कि तुम वो पैसे बचा के नहीं रखते हो साठून में स्टोर करके साठों में स्टोवर करके नहीं रखते हो क्या या फिर बचा के सेव करके नहीं रखते हो क्या ठीक है देखो फिर अमित ने क्या कहा अरे आई बाबा मैं सांगत संगत तो अमित ने कहा कि हाँ अरे भाई मुझे तो मेरे मम्मी पापा हमेशा कहते हैं कि पैसे बचाओ सोहम मनाला मल ही मजे बाबा मामा मावशी अत्या पैसे देते तो सोम ने कहा कि मुझे भी मेरे बाबा मीन्स पापा मामा मासी मीन्स मामा और मौसी आत्ता मीन्स बुआ पैसे देते है अमित मनाला तू का कर पैसा से तो अमित ने पूछा तुम क्या करते हो पैसों का सोहमान अरे मीते खर्च करत करो तो सोम ने कहा कि मैं वो खर्च नहीं करता आई ने मैं एक पिगी बैंक दिली आहे तो आई मीन्स मम्मा मम्मा ने मुझे एक पिगी बैंक ला कर दी है त्यात मी पैसे साठवतो उसमें मैं पैसे

एक एक आ, निकालता आपल्याच वयाची आणि लहान अशी अनेक मुले आहेत हमारी ही आपल्याच मीन्स हमारी वयाची मीन्स एज के आणि लहान अशी अनेक मुले आहेत और छोटे छोटे असे बहुत बच्चे अनेक मीन्स बहुत मुले मीन्स बच्चे ज्यांना दिवाळी आणि इतर सण साजरे करता येत नाही ज्यांना मीन्स जिनको दिवाळी आणि इतर सण मीन्स दिवाळी और अदर फेस्टिवल्स सेलिब्रेट साजरी मीन्स सेलिब्रेट करता ही नहीं कर नहीं सकते जो कुछ बच्चे हैं हम हमारी एज के और हमसे भी छोटे उनको ये सेलिब्रेट नहीं कर सकते वो फेस्टिवल दिवाली और अदर फेस्टिवल्स का ही मुले तो अशा है जन्ना आई वड़ील नहीं कुछ काही मुले मीन्स कुछ बच्चे तो ऐसी भी है जिन्होंने जन्ना मीन्स जिनको आई वड़ील मीन्स माँ बाप नहीं है अशा का ही मुला मी साठवे पैसातन पुस्तकें खेलनी कहीं वस् उपयोगी वस्तु देते तो जिनके माँ बाप नहीं है ऐसे बच्चों को मी क्या मैं क्या देता हूँ अशा कहीं मुलां ऐसे कुछ बच्चों को मी मीन्स मैं माजा साठवले पैसातन मीन्स मैंने जो बचाए हुए पैसे हैं उनमें से पुस्तकें मीन्स बुक्स खेलनी मीन्स टॉईज यानी कहीं उपयोगी मीन्स कुछ जो उपयोग में आ सके कुछ इस्तेमाल में आ सके ऐसी चीज़ें मैं उनको देता हूँ तो वे चेहऱ्यावर आनंद मला खूप समाधान देते और उस टाइम उनके चेहरे पे जो आनंद होता है वो मुझे बहुत समाधान मीन्स सैटिस्फेक्शन देता है अमित म्हणाला खरच मित्रा सच में दोस्त मजा हे कधी लक्षातच तो आले नाही मेरे ये कभी ध्यान में ही नहीं आया लक्षातच मीन्स ध्यान में, में। आजपासून मला कोणीही पैसे दिले तर मी साठवून ठेवणार और आज से आगे कोई अगर मुझे पैसे देता है तो मैं वो बचा के रखूंगा बचत के लिए का उपयोग गरजू मुलांस करना और उन बचाए हुए पैसों का मैं क्या करूँगा जो गरजू मीन्स नीडफुल बच्चे हैं उनके लिए मैं यूज करूँगा धन्यवाद मित्रा थैंक यू फ्रेंड ओके चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए कहीं पर भी कुछ समझ में नहीं आया है तो कमेंट सेक्शन में डालिए आई विल आंसर द कमेंट्स थैंक यू सो मच